अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। 2017 मॉडल होंडा सिविक एक्स इंजन एंड चेंज के लिए हमारे पास मौजूद है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 1,89,000 किलोमीटर ड्रीवन है। इसके अंदर होंडा का जेन्युइन इंजन ऑयल होंडा SN5W30 का ऑयल यूज़ किया है। इसके अंदर हमने इसकी 3.7 लीटर की क्वांटिटी ऐड की है, जो कि मेड इन पाकिस्तान है और इसकी प्राइस 7,350 रुपये है। इसकी कंपनी रिकमेंडेड माइलेज 5,000 किलोमीटर है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।